मैं सौदा लेने के लिए आई थी, हल्की बल्कि रिमझिम तो सुबह से ही हो रही थी, तो अब देखें कितने मूसलाधार बारिश शुरू हो गई है। तो पता भी नहीं चलता कि कब कितनी बारिश हो गई। इतना शुक्र है कि मैंने कोट पहन लिया था, अभी मैंने वो नहीं पहनी थी, जूता बंद नहीं पहना था। अभी साहब कह रहे थे कि जूता पहन लो, लेकिन अब पता चलता है कि कोई पता नहीं है मौसम का। मीट वाली शॉप इतनी बिजी है, तो इतनी लंबी सड़ी भीड़ लगी हुई है। काफ़ी देर से 15-20 मिनट हो गए हैं काफ़ी। अक्लमंद जो लोग होते हैं, जब ज़्यादा फूड हो, ज़्यादा सीजनल फ्रूट और वेजिटेबल्स हों, तो उसको प्रिजर्व कर लेते हैं, फ्रीज़ कर लेते हैं, उसको अच्छे से पैक करके 6 मंथ और साल तक वो लास्ट कर सकता है। अगर फ्रेश फूड हो, कोई मिल्क की डेयरी प्रोडक्ट हो, कोई मीट वगैरह हो, कोई साग वगैरह हो, कोई सब्ज़ी हो, तो वो अगर फ्रेश रहे तो 1 हफ़्ते में एक्सपायर हो जाती है, हफ़्ते बाद वो खाने वाली नहीं रहती फ्रिज के बाहर। लेकिन जब उसको अच्छे तरीके से स्टोर कर लिया जाता है, सुखा लिया जाता है, उनका अचार बना लिया जाता है, जब पिकल वगैरह बना लिया जाता है, तो वो काफ़ी देर तक वो फ्रेश रह सकते हैं, साल 6 महीने खा सकते हैं। इस तरह जो शॉप वाले होते हैं, जब सीजनल फ्रूट और वेजिटेबल्स होती हैं, वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसको फ्रीज़ कर लेते हैं, डायरेक्ट उसको धो के काट के तो पोर्शन बना के, तो फिर कस्टमर को जितनी जितनी चाहिए होती है वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक वहाँ से ख़रीद लेते हैं। तो इस तरह फिर एनवायरनमेंट का भी भला हो जाता है, माहौलियाती आलूदगी भी नहीं होती, और जो खुराक होती है वो भी मैसर होती है, हर बंदा मिल जाता है, और उसको फूड मिल जाता है, खाने के लिए खुराक मिल जाती है। और दूसरी जो मेहनत करते हैं इतना, उनका फूड भी इतना ज़ाया नहीं होता, उनका खुराक जो है उगाई जाती है, क्योंकि दुनिया में इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है, उगाने वाले फार्मर्स जो हैं वो थोड़े हैं, खाने वाले ज़्यादा हैं। और अगर ये ख्याल ना रखा जाए तो बहुत सारा जो खुराक है, फूड है, वो ख़राब हो सकता है। इसलिए वो बहुत अच्छा आइडिया होता है कि लोग उसको प्रिजर्व कर लेते हैं, उसको संभाल के रख लेते हैं। यहाँ पे भी आपको बेकरी का सामान नज़र आ रहा है, किस तरह उन्होंने रखी हुई हैं रूह-अफ़ज़ा की बोतलें, ये बेकरी का सामान। तो सुभान अल्लाह, ये लाइट जो है ऑन ऑफ हो रही है। पता नहीं, मैंने तो इसको वीडियो को जल्दी लगाया था, तो ये स्लो को इतना क्यों हो गई है। अभी मैं इसको फिर दोबारा फास्ट में करने की कोशिश करती हूँ। तो कई बार जो वीडियो होती है ना, खींच के 1 मिनट की होती है और 10 मिनट की हो जाती है। अभी मैं इसको ठीक करती हूँ, अभी मैं इसको कुछ नहीं करूँगी, बाद में ठीक करूँगी। अब मिलती हैं, और यहाँ पे कितने तरीके से यहाँ पे सब्जी रखी हुई है। जब मैं आई थी तब भी बारिश हो रही थी, यहाँ पे पानी देखें कितना जमा हो गया है,
और किस तरह बारिश पड़ रही है और किस तरह जब पानी जो है इधर को दौड़ता जा रहा है और इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है ना। आप देखें कि मेरे जो पहुँचे हैं ट्राउज़र के वो सारे भीग गए हैं और मैंने पहने भी स्लीपर हैं। तो जब कपड़े भीग जाते हैं तो फिर और भी ज़्यादा मुश्किल होती है। तो काफ़ी बारिश है, मैं छतरी लेके आना भी भूल गई। तो देखिए विंटर में कितना प्यारा इसका रंग हो गया है, कितना खूबसूरत लग रहा है। बारिश हो रही है इसके बावजूद भी इसकी रंगत देखें अगेंस्ट के ग्रीन के, और ये कितना प्यारा लग रहा है। ये मेरे लास्ट वीक का फ्लावर बंच है जिसको मैंने सारे डेड को निकाल के फ्रेश पानी डाल के छोटे ग्लास में रख लिया है, जो बहुत खूबसूरत लग रहा है। और बाहर बारिश हो रही है, थोड़ा सा अब समा बेहतर होने लगा है। इस तरह का है फूल। अभी भी 1 हफ्ते के बाद भी माशाल्लाह बहुत फ्रेश है। सिर्फ इनको डेड है को निकालना पड़ता है और साफ़ सुथरे इसमें रखने पड़ते हैं सेट करके, और इनकी टांगे वगैरह साफ़ करनी पड़ती हैं। पत्ते जो ख़राब हो गए हैं उनको निकालना पड़ता है। रखा है जी मैंने गोश्त पकने के लिए शीप का 1 किलो लेग एंड क्या उसको कहते हैं लैम। और जो गार्लिक मैंने अभी फ्रीज़र से निकाला है वो अभी सही कलर है, जो रात निकाल के रखेगा था उसका ग्रीन कलर हो गया है। और काफ़ी सारा इसमें टमाटर पेस्ट भी डालना पड़ता है। यहाँ पर देखें कि जो मैंने बनाया था गोश्त तो वो तकरीबन भुन चुका है और तेल ऊपर आ गया है। अब मैंने इसमें चावल डाले हैं और इसको थोड़ा सा 1-2 मिनट के लिए बनाई किया है। अब इसमें उबलता हुआ पानी डालूंगी तो ये डिफरेंट रेसिपी की तरह बनेंगे। अब मैंने पानी डाल दिया है मेजर करके, 2.5 कप चावल के थे 5 कप पानी का, और आप इसको ढक देना है और स्लो आंच कर देनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चावल जो हैं तैयार हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही प्यारे खिल के पके हैं। तो हाँ हड्डी ऊपर तक भर गई है। तो यहाँ पर मैं अब हम दिखा रहे हैं कि माशाल्लाह बहुत ही प्यारे बने हैं। I'm going to do this one. Wait for the one. What one point you quick, we're going now. You want the sword? Okay, I am ready. I'm Huh? Fine. I guess the one in it. What, you want that one like an ascot? Frankie, I'm coming, so what one? Oh, you want the big one? Okay, sorry. Can I pay please? Yeah. Oh, there is. sorry. Where are you? There now. Pardon? There now. They've got good time to spawn. The बेचारे Ah, bez broni, kurwa. Nie wiadomo,
have a TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. I work as a teacher assistant and school run, housework, allotment, as well as this social media crap. So I've become addicted now. I remember last time we came near from the rides. Last time we came, there was near this rides and the river. I did not expect this much rush, this much people. There's lots of people. Luton has a little beacon now. Yeah. Some So are you all alright otherwise? Pardon? Are you all okay otherwise? Yeah. What do you mean? We came a little bit late. Okay. Oh, all right. So short from Superstar. Where's it from? Lots of rush, man. Proper life. Here is a river, na? What this river called? Our river called River Ouse. River Thames. Is this a River Thames is in London? In Luton, what do you call this river? We were walking in this park and suddenly we saw people playing fireworks. That's it. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेरे YouTube फैमिली एंड फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अक्टूबर की 5 तारीख है, अक्टूबर 5th 2023 और हम सुबह सवेरे अलॉटमेंट में जा रहे हैं। सुबह का सूरज निकला है, कल काफ़ी बारिश पड़ी है और यहाँ पे इस तरह का मौसम है तो मैंने सोचा कि एक क्लिप बना लो अपने बहन भाइयों के लिए सुबह सवेरे का कि किस तरह का माहौल है सुबह सवेरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यहाँ पर आ चुके हैं हम जी अलॉटमेंट में और अलॉटमेंट में बादल भी हैं। कल तो सारा दिन बारिश ही पड़ती रही है और अब सुबह सुबह सूरज निकला था, अब सूरज भी छुप गया है और इस तरह का सीन है यहाँ पर। तो हमने सोचा कि आप बहन भाइयों के साथ भी शेयर कर लें। हमने तो अपनी रासबरियाँ सारी काट ली, ये रासबरियाँ अभी लगी हुई हैं। अल्लाह तू है रहमत वाला, नाम है तेरा बरकत वाला। अल्लाह तू है रहमत वाला, नाम है तेरा बरकत वाला। देती है हर चीज़ गवाही, पाक है तेरी ज़ात इलाही। तू ही मालिक तू ही रब है, तू ही मालिक तू ही रब है। मौला तेरी शान अजब है, चांद सूरज फूल और तारे तूने बनाए कितने प्यारे। हमको सीधी राह दिखाना, हमको सीधी राह दिखाना, नेकी के रास्ते पे चलाना। इज्जत देना हिम्मत देना, इज्जत देना हिम्मत देना। इल्म की यार
रब दौलत देना, इल्म की या रब दौलत देना, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर देखें मैंने कितना खूबसूरत सा फूलों का गुलदस्ता काट लिया है। इसको कट फ्लावर कहते हैं। आप अपने अलॉटमेंट में ना सिर्फ सब्ज़ी और फ्रूट लगा सकते हैं बल्कि फ्लावर वगैरह भी लगा सकते हैं। और ये फ्लावर तो ख़ास कर जो बंदा अक्समा होता है, जिनको हे फीवर होता है, उनके लिए बहुत ही मुफीद हैं, बहुत ही कारआमद हैं। इनके फूल तोड़ के गर्म पानी में डाल के ऊपर टी बना के, ग्रीन टी बना के पी जाती है। जो फूल हैं वो इसमें बहुत ज़्यादा शफा है और हर चीज़ की जो बारे में अल्लाह ताला को पता है, अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत बनाई है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर लूँ। सब्ज़ी काटने के बाद थोड़े से फूलों का भी गुलदस्ता बना के हम इस तरह घर में ले जाते हैं और सेट कर लेते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगता है। वैसे तो फूल बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने तकरीबन 100 ग्राम सूजी ले ली है, जिसमें ये मैंने बटर डाल लिया है। इस बटर से हम रोटियां चौपड़ते हैं, तो इसलिए थोड़े से ब्रेड क्रम्स लगे हुए हैं इसके ऊपर। और अब ये जी खजूर का हलवा बनना जा रहा है। सबसे पहले बटर में और इसमें सूजी भून ली जाएगी। फिर जो खजूरें हैं उसकी गुठलियाँ निकाल के मैंने ब्लेंडर में डाल के 1 कप पानी खजूर को मैंने ब्लेंड कर लिया है। और ये खजूर जो है जब ये पक जाएगी तो फिर मैं इसमें डालूँगी। और जब इसको अच्छे से बनाई करेंगे, बिल्कुल पानी खुश्क हो जाएगा, फिर कोकोनट का जो है डाइस्ड वो मैं उसमें लड्डू बना के उसको रोल करूँगी, तो फिर ये खजूर वाले लड्डू बन जाएंगे इंशाल्लाह। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आए तो आप अपने घर में ट्राई कीजिएगा। बहुत एनर्जेटिक है, सर्दियों में बहुत ही अच्छी है।